दोस्तों, इस वक्त हम हैं कोयटा काशी रोड पे। यहाँ पे परिंदों की पूरी मार्केट है, तो यहाँ पे हम आज आए हुए हैं ड्राइंग के सेशन के लिए। यहाँ से वीडियोग्राफ करके और डॉक्यूमेंट करके इन परिंदों की इमेजेस इनको हम स्टूडियो में ड्राइंग करेंगे। साथ रहे सेशन में हमारे।